भाग जाओ जालिम चील, इसके माँ बाप को तो खा चुकी हो, अब क्या इस छोटी बच्ची को भी खाओगी? ना जाने चील के मन में भी क्या आता है, वो छोटी चिड़िया को छोड़कर वहाँ से चली जाती है। आओ मेरी बच्ची, मैं तुम्हारी रक्षा करूँगी और तुम्हें बड़ा करूँगी। आज से मैं तुम्हारी माँ हूँ, चलो मेरे साथ। ऐसे गौरी कभी चिड़िया की छोटी बच्ची को अपने साथ लेकर वहाँ से चली जाती है। ये तुम किसको उठा कर ले आई हो? फिर गौरी कभी सारी बात कालू कौवे को बताती है कि जालिम चील ने कैसे उस नन्ही चिड़िया के माता पिता को खा लिया और कैसे उसने छोटी चिड़िया के बच्चे को बचाया। पता नहीं कि तुम्हें भी काबा लाएगी, ये हमारी शान के खिलाफ है। हम बहुत शक्तिशाली पक्षी हैं और तुम्हें इस छोटी सी चिड़िया को पाल पोस कर भला क्या हासिल होगा? ये बहुत कमजोर पक्षी है, तुम्हें इस पर अपना समय जाया नहीं करना चाहिए। कालू जी, तुम ये बात नहीं समझ सकते, ताकत ही सब कुछ नहीं होती, किसी कमजोर सदा पक्षी की मदद करना भी ताकत ही है। तुम जो भी कहो, मैं इस छोटी चिड़िया को पालूंगी। मम्मा, ये कौन है? चकू बेटा, आज से ये तुम्हारी बहन है। मम्मा, मैं बहुत खुश हूँ, मैं आज से अपनी बहन के साथ खेला करूँगा। चकू, तुम इस छोटी चिड़िया से दूर ही रहना। लेकिन क्यों पापा? क्योंकि मैं तुम्हें कायर नहीं बनाना चाहता। कालू, तुम बच्चे से ऐसी बातें ना ही करो तो अच्छा है। ऐसे दिन और रात गुजरते गए। वो चिड़िया की छोटी बच्ची भी अब बड़ी हो गई थी। जग्गू कौवा तो अपनी बहन से बहुत प्यार करता था, वो सारा दिन अपनी बहन के साथ खेलता। बाबा, आपको पता है आज जग्गू ने क्या किया? मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि मैं तुम्हारा बाबा नहीं हूँ, तुम हमारे परिवार में से नहीं हो। क्या तुम्हें अपने आप को भी देखकर नहीं लगता कि तुम हमसे कितनी मुख्तलिफ हो? गुड़िया बेचारी परेशान होकर बैठ जाती है। उसे ये समझ में नहीं आता था कि उसका बाबा हमेशा उससे क्यों ऐसे बातें करता है। तभी मामा कभी घर में आती है और वो छोटी गुड़िया को अपने गले से लगा लेती है। मेरी बच्ची, तुम अपने बाबा की बातों को दिल से मत लगाया करो। तुम्हें तो पता है कि वो हमारे परिवार के बड़े हैं, उन पर बहुत ज्यादा जिम्मेदारियां हैं। बेटी, बस इसीलिए वो थोड़ा परेशान रहते हैं। लेकिन मामा, बाबा ने कभी भाई से तो ऐसे बात नहीं की, फिर मुझसे ऐसे क्यों करते हैं? फिर गौरी कभी भी चुप कर जाती है। गौरी, अब समय आ गया है, हमें प्रवास कर जानी चाहिए, क्योंकि इस जंगल में कुछ दिनों बाद बर्फबारी शुरू हो जाएगी। बाबा, हमें बहुत मजा आएगा, क्योंकि इस बार गुड़िया भी हमारे साथ होगी। नहीं जग्गू, गुड़िया हमारे साथ नहीं जाएगी, क्योंकि ये हमारे परिवार में से नहीं है और ये हमारी तरह उड़ भी नहीं सकती। लेकिन बाबा, मैं अपनी बहन को छोड़कर कभी नहीं जाऊंगा। तुम ऐसी फजूल में बातें ना करो। मैं नहीं चाहता कि कोई इस छोटी चिड़िया को हमारे साथ देखकर हमारा मजाक उड़ाए। वैसे भी वो हमारे साथ इतनी दूर तक उड़ नहीं सकती, क्योंकि वो एक कमजोर पक्षी है। लेकिन बाबा, चुप कर जाओ जग्गू, क्या तुम चाहते हो कि वो रास्ते में ही मर जाए? रास्ता जितना लंबा है, उस कमजोर चिड़िया के पंख कभी भी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। फिर मामा कभी जग्गू कभी को चुप करवा देती है, क्योंकि उसे भी इस बात का पता था कि गुड़िया सफर की मुश्किलात का सामना नहीं कर पाएगी। लेकिन वो दुखी भी बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि उसने जग्गू कभी और गुड़िया में कभी भी फर्क नहीं समझा था। लेकिन वो अपनी बेटी गुड़िया को भी खोना नहीं चाहती थी। ऐसे ही रात हो जाती है। गुड़िया बेटी, आपको पता है ना कि कल हम जा रहे हैं? हाँ मामा, मैं बहुत खुश हूँ। जग्गू भैया बता रहे थे कि वहाँ बहुत मजा आता है। गुड़िया बेटी, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ, तुम हमारे साथ नहीं चल सकती। लेकिन क्यों मम्मा? मुझे पता है ऐसा बाबा ने कहा होगा। क्या आप भी मम्मा मुझे अपने परिवार का हिस्सा नहीं समझती? नहीं मेरी जान, ऐसी बात नहीं है। तो मम्मा, आपने ऐसा क्यों कहा? गुड़िया रोने लग जाती है। अच्छा बेटी, चुप कर जाओ। फिर गौरी कभी गुड़िया और जग्गू को अपने साथ सुला लेती है और खुद सारी रात जागती रहती है।
अगले दिन जब गुड़िया की आँख खुलती है तो घोंसले में कोई भी ना था। गुड़िया पागलों की तरह सबको ढूंढती है, लेकिन थक हार कर वापिस आ जाती है। मम्मा ने भी मुझे अपना नहीं समझा, मैं भी तो उनके परिवार से हूँ। मैं उनके परिवार से अलग नहीं हूँ। मैं हिम्मत नहीं हारूंगी। मैं अपने परिवार के पीछे जरूर जाऊंगी और साबित करूंगी कि मैं कमजोर नहीं हूँ। गुड़िया अपने दिल में हौसला पैदा करती है और वो अपने परिवार के पीछे उड़ जाती है। रास्ते में उसे एक तोता मिलता है। वो तोते के पास जाकर बैठ जाती है। तोते भाई, आप ऐसे क्यों बैठे हो? चिड़िया, तुम्हें क्या बताऊं कि मैं कितना दुखी हूँ। मेरी माँ मर गई है और मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली है। नहीं मम्मा, मुझे जरा भी पसंद नहीं करती। सारा काम भी मुझसे करवाती है और खाने के समय मुझे घर से बाहर निकाल देती है। लेकिन अब मैंने भी फैसला कर लिया है कि मैं उस घर में नहीं रहूँगा। तुम बताओ, तुम यहाँ कैसे आई हो? फिर गुड़िया अपनी सारी कहानी उस तोते को बता देती है। तोता भी इस बात से हैरान होता है कि गुड़िया कहीं से भी कभी नहीं लगती। फिर ये खुद को कव्वा क्यों कह रही है? गुड़िया बहन, अगर मैं तुम्हें एक बात कहूँ तो तुम गुस्सा तो नहीं करोगी? नहीं। तुम चिड़िया हो, कव्वा नहीं। तुम झूठ बोल रहे हो। तुम भी बाबा जैसी बातें कर रहे हो। मैं कव्वे के परिवार से ही हूँ। तोते को भी जिज्ञासा पैदा होता है कि वो उस चिड़िया के बारे में जाने। गुड़िया, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, क्योंकि मुझे रास्ते का पता है कि तुम्हारा परिवार कहाँ गया होगा। ऐसे तोता चिड़िया के साथ चला जाता है। पता नहीं गुड़िया बहन क्या कर रही होगी। चकू, तुम उस चिड़िया के ख्याल को दिल से निकाल नहीं सकते? नहीं, मैं नहीं निकाल सकता। वो मेरी बहन है। आप बहुत बुरे हैं। जग्गू कव्वा ऐसा कहते हुए वहाँ से थोड़ी दूर चला जाता है, इस बात से बेखबर कि वहाँ एक झील की गुफा थी। जग्गू कव्वा उस गुफा में जाकर बैठ जाता है। कालू, अब तुम जाओ उसके पीछे, कहीं वो ज्यादा दूर न चला जाए। फिर बाबा कव्वा उसके पीछे जाता है और वो जग्गू को आवाजें लगाता है, लेकिन जग्गू कव्वे की कहीं से आवाज नहीं आती। अचानक कालू कव्वे की नजर गुफा पर पड़ती है। कालू के पाँव के नीचे से जमीन निकल जाती है। तभी गोरी कव्वी भी वहाँ आ जाती है। मामा कव्वी का तो रो रो कर बुरा हाल था। गुड़िया और तोता जब वहाँ से गुजरते हैं तो वो कव्वों की रोने की आवाज सुनकर वहाँ आ जाते हैं। मामा बाबा, क्या हुआ? गुड़िया बेटी, तुम यहाँ कैसे? फिर मामा कव्वी सारी बात गुड़िया को बताती है। वो समय जाया किए बिना गुफा के अंदर जाती है। कालू कव्वा बहुत शर्मिंदा था, क्योंकि वो जिस गुड़िया को कमजोर कहता था, आज वो उसके बेटे की जान बचाने गई थी। एक बड़ी चील जो जग्गू को खाने ही वाली थी, चिड़िया तुरंत वहाँ जाकर चील की आंखों में अपनी तेज चोंच मारती है और उसे अंधा कर देती।